वेलकम बैक दोस्तों। आज हम लगाएंगे ये इसका चार्जिंग प्रॉब्लम है। ठीक है दोस्तों, ओप्पो का A5 है ये। इसका हम चार्जिंग प्रॉब्लम देखेंगे। ठीक है, इसमें चार्जिंग पकड़ता है, छोड़ देता है। ये देख रहे हैं बिल्कुल जग हिल रहा है इसका। आज हम ये ऑन है, अभी चार्ज हो नहीं रहा है। ठीक है, इसका चार्जिंग जग लगाएंगे और कैसे लगाएंगे, क्या करते हैं, आप वीडियो देखिए पूरा और वीडियो में बने रहें लास्ट तक। ठीक है दोस्तों, हम पहले इसका सिम ट्रे निकाल देंगे। ठीक है दोस्तों, फिर इसका ये ढक्कन निकाल देंगे, नाखून का सहारा लेंगे। ठीक है, ये ढक्कन खोल लेंगे हम। ये बटनों का ध्यान रखना है, बहुत ज़्यादा बटनें पुराने फ़ोनों में टूट चुकती हैं, तो इनका खोनी नीचे है, खो गई तो फिर दिक्कत हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, अब इसका हम ये प्लेट खोलेंगे। ठीक है, ये प्लेट खोल लेते हैं। पेच से आराम से खोल लेंगे सारे पेच एक एक करके। ठीक है दोस्तों, मैं एक करके पेच खोल रहे हैं। वीडियो पूरा देखना, वीडियो में बने रहें। ठीक है दोस्तों, पेंच निकालेंगे एक करके। इसकी ब्लेड निकालेंगे। ऐसे ना निकले तो ब्लेड का थोड़ा सहारा लेना है और उखाड़ देना इसको। ठीक है, हमने प्लेट उखाड़ दिया। ये नेटवर्क वायर निकाल देंगे, इसके कनेक्टर निकाल देंगे। हम चार्जिंग प्लेट निकाल देंगे। ठीक है दोस्तों, चार्जिंग प्लेट निकल गया है। अभी देखते हैं, चेक करते हैं इसको। ठीक है दोस्तों, हमने प्लेट निकाल लिया है और इसे थोड़ा क्लीन कर देंगे। ठीक है दोस्तों, हमने जग निकाल लिया इसको। अब इसका जग असेंबली मशीन से इसका जग निकालेंगे। ठीक है, देखते जाइए हम कैसे क्या कर रहे हैं। असेंबली मशीन से इसका बारीक से चिमटी के सहारे से जग निकाल लेंगे और फिर ये जग बिठा देंगे इसको। ठीक है दोस्तों,
से धीरे धीरे इसे हम हीट करेंगे। इसे हम हीट करेंगे धीरे धीरे। वीडियो ध्यान से देखना है दोस्तों। और इसको हम आराम से निकाल देंगे। ठीक है, निकल गया हमारा जैक। अब असेंबली का काम ख़त्म। अब देखते हैं दूसरा तरीका। ठीक है, जैक हमने निकाल लिया है। अब इसे थोड़ा क्लीन करेंगे ब्लेड का सारे से। ठीक है दोस्तों, आयरन हमारा गर्म हो रहा है। अब आयरन का सहारा लेंगे। ठीक है, पहले इस पर थोड़ा पेस्ट लगा लेंगे जहाँ जग निकाला है हमने। ठीक है दोस्तों, हम थोड़ा पेस्ट लगा देंगे इसमें। पेस्ट लगाने से क्लीनिंग अच्छी आएगी। ठीक है, इसमें अब इस पर आयरन चलाएंगे। ठीक है दोस्तों, वीडियो पूरा देखें लास्ट तक, तभी समझ आएगा आपको। ठीक है, अब इसे हम थोड़ा क्लीन करेंगे। ठीक है, हमने क्लीन कर लिया है। अब इसके जैक के पिन पे थोड़ा हल्का हल्का मार देंगे। जैक के इसे बिठा लेंगे। ठीक है, देख सकते हैं आप। इसे हम बिठा देंगे और आयरन का सहारा लेंगे और पीछे से इसके लगाएंगे। ठीक है दोस्तों, फिर इसे घुमा लेंगे और इसे आराम से बिठाएंगे पूरा। बोलो। अरे आप क्या करूं? चार्ज कर दो। ठीक है दोस्तों, देख रहे हैं आप। ले लो। ठीक है दोस्तों, हमने जैक बिठा दिया, देख सकते हैं आप। ठीक है, अब इसके जो ये प्रिंट है ना, इन पे हम आयरन चलाएंगे। ठीक है, इसमें थोड़ा ग्लू लगा के पेस्ट लगाएंगे और फिर आयरन चलाएंगे इस पर। पेस्ट लगा लिया। अब आयरन उठाएंगे और फिर इसके पीछे के पिन बिठा देंगे। ठीक है अंकित भाई, 100 रुपये कैश मिल जाएगा। 100 रुपये 110 करवा देंगे। ठीक है, ये हम इसको बिठा रहे हैं, इसके पिन बिठा रहे हैं पीछे से। ठीक है दोस्तों, पिन हमारे बैठ गए। ठीक है, जैक हमारे रेडी हो चुका है। इसे क्लीन कर लेंगे। जैक हमारा लग चुका है। अब चेक कर लेते हैं एक बार कि वर्क कर रहा है नहीं कर रहा है। ठीक है दोस्तों, तो हम मोबाइल का बोर्ड उठाएंगे और इसको बैठा देंगे बोर्ड को उसी में। ठीक है, हम इसके कनेक्टर लगा देंगे और एक बार चेक कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, अभी हमारे कनेक्ट हो नहीं रहा है। एक बार ऐसे बोर्ड को चेक करते हैं, सप्लाई आ रही है नहीं आ रही है।
हमारा ये कहीं शॉर्ट हो रहा है। ये दोस्तों हमने लगा दिया है, अब इसको फिट करते हैं। ये हम फिट करेंगे, पहले इसका नेटवर्क वायर लगाते हैं। तो हमने नेटवर्क वायर लगा दिया और ये अब लगाएंगे रिंगर डिब्बी इसका। ठीक है दोस्तों, हम रिंगर डिब्बी भी लगा दिए इसके। इसके सारे पेंच लगा देंगे ठीक करके। इसी तरह के जैसे ये मैंने जैक चेंज किया, इसी तरह की नई प्लेट दूसरी लगा सकते हैं ऐसे ही खोल के। ठीक है दोस्तों, जैसे किसी को प्लेट लगानी है, जब जैक नहीं काम कर रहा है तो प्लेट डालनी हो तो प्लेट भी डाल सकते हैं हम नई ऐसी तरीके से। उसमें कुछ नहीं करना, ये प्लेट निकालनी है और ये दूसरी प्लेट नहीं लेनी और लगा देनी वैसे ही जैसे हमने अभी लगाया है। तो वो आसान है प्लेट लगाना, जैक लगाना थोड़ा कठिन है, लेकिन आप वीडियो पूरा देखेंगे सारा समझ आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये हमारा रेडी हो चुका। अभी हम आपको चेक करके दिखाएंगे चार्ज होगा या नहीं। पेंच लगा दे रहे हैं सारे इसके। पेंच लगा दिए हमने सारे इसके, इसको पैक करेंगे। निकले हुए है ना? हाँ ये निकालिए। बटन फिट करते हैं हम इसको। ये बटन हमारी फिट हो गई, अब इसे पलट के लगा देंगे। ये पैक कर दिए। ठीक है दोस्तों, मैंने पैक कर दिया। चार्जिंग चेक कराते हैं आपको हो रहा है या नहीं हो रहा। ठीक है, चार्ज हो रहा है हमारा, देख सकते हैं। कितनी देर में हो गया? आपको फिर से दिखाते हैं एक बार। ठीक है, ओके। हमारा फोन रेडियो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को भी आगे भेजें। थैंक यू।